ਹੇ ਗਾਇਸ ਯੂ ਆਰ ਸਟਡੀਿੰਗ ਔਨ ਪੀਐਸਟੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਟੈਂਸਿਸ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਟੈਬ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਟੈਂਸਿਸ ਬਾਰੇ 67% ਵੋਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਟੈਂਸਿਸ ਨੂੰ ਗਈਆਂ ਸੀ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਵਾਲੇ ਵੀਕ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਟੈਂਸਿਸ। ਆਓ ਫਿਰ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਉੱਠਦਾ ਟੈਂਸ ਹੁੰਦਾ ਕੀ? ਟੈਂਸ ਇੱਕ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਰਬਲ ਇਨਫਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਇਨਫਲੈਕਸ਼ਨ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸਰ? ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਪਿੱਚ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਟੋਨ ਵਿੱਚ, ਵੌਇਸ ਦੀ ਟੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਨਫਲੈਕਸ਼ਨ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉੱਪਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਵਰਬਲ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵਰਬਲ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਹੋਈ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗੇਗਾ, ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਦੱਸਣ ਲਈ, ਉਹ ਐਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਡਿਨੋਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਟੈਂਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਟੈਂਸ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਹੁੰਦਾ ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ, ਫਿਰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ, ਦੈਨ ਫਿਊਚਰ। ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਟੈਂਸਿਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੜਾਂਗੇ, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ ਟੈਂਸਿਸ ਭੁੱਲਣ ਨਾ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੇ ਟੈਂਸਿਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਯਾਦ ਕਰਨ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ, ਸਮਝਣ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝ ਲਵੋਗੇ ਜਾਂ ਜਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਫਿੱਟ ਕਰ ਲਵੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪਰਫੈਕਟ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਟੈਂਸਿਸ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾ ਹੈਗਾ ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ। ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ ਕੀ ਹੈ? ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਈ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਾਂ ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਪਾਸਟ ਕੀ ਹੈ? ਪਾਸਟ ਜੋ ਪਿੱਛੇ ਬੀਤ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਭੂਤਕਾਲ। ਜੋ ਪਿੱਛੇ ਬੀਤ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ ਵਿੱਚ ਕਹਾਂਗੇ। ਅੱਗੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਿੰਪਲ ਪਾਸਟ। ਸਿੰਪਲ ਪਾਸਟ ਫੋਰਮ ਜੇ ਦੀ, ਸਿੰਪਲ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਆਈਡੀਆ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਸੀ ਉਹ ਕਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ, ਕਦੋਂ ਫਿਨਿਸ਼ ਹੋਇਆ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਭੂਤਕਾਲ ਭੂਤ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੋ ਗਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਰੂਲ ਕੀ ਹੈ? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਬਜੈਕਟ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਬ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ, ਦੈਨ ਆਬਜੈਕਟ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਸਿੰਪਲ ਪਾਸਟ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਹੈਨਰੀ arrived at the airport। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਹੈਨਰੀ ਕੀ ਹੈ? ਇੱਥੇ ਹੈਨਰੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਬਜੈਕਟ ਜੇ। ਹੁਣ arrived ਦੀ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਵਰਬ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ, ਤੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਜੇ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈਗਾ ਜੇ ਆਬਜੈਕਟ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸਬਜੈਕਟ ਪਲੱਸ ਵਰਬ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ ਪਲੱਸ ਆਬਜੈਕਟ। ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਈ ਫਿਨਿਸ਼ਡ ਮਾਈ ਲੰਚ, went to the beach and found a nice place to swim। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਵਰਡ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਫਿਨਿਸ਼ਡ, ਕਿਹੜੀ ਯੂਜ਼ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ? ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸਬਜੈਕਟ ਜੇ, ਆ ਸਬਜੈਕਟ ਜੇ, ਲੰਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਆਬਜੈਕਟ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਵਰਬ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ ਯੂਜ਼ ਹੋਣ ਡਈ ਹੈ। ਵਰਬ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ went to the beach, beach ਇੱਥੇ ਆਬਜੈਕਟ ਬਣਨ ਡਿਆ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਾਊਂਡ, ਫਿਰ ਤੋਂ ਵਰਬ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ ਇੱਥੇ ਯੂਜ਼ ਹੋਣ ਡਈ ਹੈ। ਪਲੇਸ ਟੂ ਸਵਿਮ, ਆਬਜੈਕਟ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ। ਰਿਚਾਰਡ ਸਟੱਡੀਡ ਐਸਟ੍ਰੋਨੋਮੀ ਐਸਟ੍ਰੋਨੋਟੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਫੋਰ 3 ਈਅਰਸ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਰਿਚਾਰਡ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗਾ ਸਬਜੈਕਟ ਇੱਥੇ, ਸਟੱਡੀਡ ਵਰਬ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਫਾਰਮ। ਠੀਕ ਹੈ, ਐਸਟ੍ਰੋਨੋਟੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਆਬਜੈਕਟ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਲਈ ਸੀ? ਫੋਰ 3 ਈਅਰਸ।
ठीक है, आई थिंक इट इज क्लियर। नाउ अगे मूव करते हैं, एक और एग्जाम्पल है। हुण इहदे विच की है, इहदे विच इना टेंस जिहड़ा जे ओह दित्ता होया जे पास्ट दा। हुण इत्थों शुरू जे तुहाडा प्रेजेंट। इहदे विच दस्सिया कि गया कि एरिक जिहड़ा सीगा, एरिक जदों बच्चा सीगा उदों ओह बहुत ही शर्माकल टाइप दा सी, पर हुण ओह सही हो गया। हुण इत्थे एरिक सब्जेक्ट है ते वॉश शायद सेकंड फॉर्म यूज कीती है। इत्थे शाय दी जिहड़ी है, शाय दे नाल आपां वॉश यूज कीता होया है, ते वॉश जिहड़ा सेकंड फॉर्म जे। हुण अगे मूव करदे हां, डायनासोरस वर वंस द डोमिनेंट टेरेस्ट्रियल वर्टेब्रेट एनिमल्स। इत्थे फिर तो वर्ड यूज होया था, वर्ड जिहड़ा वो पास्ट विच आपां यूज करदे हां, ते आ तुहाडा बनया डायनासोर जिहड़ा सब्जेक्ट है। इत्थे वर अगे सेकंड फॉर्म फिर तो लग गई है, एनिमल्स तक कितने आ गए, वहां पे खत्म हो जाता है। अगे अगे हैगा जी, हुण वैन क्लोसिस। हुण वैन दा इत्थे तुहानूं यूज जिहड़ा आपां दस्सण लगे हां तुहानूं, कि जिहड़ा वैन है ओह आपां किदां यूज करना है, कि आपां शुरू दे विच यूज करना कि सेंटेंस दे एंड विच यूज करना है, ओह आपां इत्थे जानांगे। She answered my question when I paid her $1. When I paid her $1, she answered my question. ਹੁਣ ਆ ਦੋਵਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ? ਹੁਣ when I paid her $1, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸੀਗਾ? ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਪੇ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਆਨਸਰ ਦਿੱਤਾ। when I paid her $1, she answered my question. ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਸੇਮ ਹੈ, ਪਰ ਅੱਗੇ ਵੇਖੀਏ। she answered my question when I paid her $1. one pay I paid her $1 when she answered my question। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੈ? ਇੱਥੇ when I paid her $1, ਉਹ ਆ ਗਿਆ pay then answer, ਪਹਿਲੇ pay ਕਰੋ ਫਿਰ answer ਮਿਲੂਗਾ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ I paid her $1 when she answered my question, ਪਹਿਲੇ answer ਕਰੇਗੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ pay ਕਰੋਗੇ। when ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਵਧਾਨ ਹੋ ਕੇ when ਦਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਸਟ ਕੰਟੀਨਿਊਸ। ਪਾਸਟ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਐਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਇੰਡੀਕੇਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰਹੀ ਸੀ। ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਵੀ ਰੂਲ। ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ ਸਬਜੈਕਟ ਪਲੱਸ ਵਰਬ ਦੀ ਫਰਸਟ ਫਾਰਮ ਪਲੱਸ ਆਈਐਨਜੀ। ਆਈਐਨਜੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕਹਦਾ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਰਨਿੰਗ, ਉਹ ਦੌੜ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਦੌੜ ਰਹੀ ਹੈ ਰਨਿੰਗ, ਜੋ ਚੀਜ਼ ਕੰਟੀਨਿਊ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਆਈਐਨਜੀ ਲਗਾਉਣਾ ਹੀ ਲਗਾਉਣਾ। ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਆਬਜੈਕਟ। ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਵੀ ਵਰ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਥਰੂ ਦਾ ਡੈਜ਼ਰਟ ਵੈਨ ਆਵਰ ਕਾਰ ਸਡਨਲੀ ਬ੍ਰੌਕ ਡਾਊਨ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਵੇਖ ਲਓ ਆਈਐਨਜੀ ਯੂਜ਼ ਜੇ। ਵੀ ਵਰ ਡਰਾਈਵਿੰਗ, ਆਪਾਂ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕੰਟੀਨਿਊ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਆਪਾਂ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਡੈਜ਼ਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰ ਸੀਗੀ ਉਹ ਟੁੱਟ ਗਈ। When I walked into the office, several people were busily typing, some were talking on the phones, the boss was yelling and customers were waiting to be helped. ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਕ ਕੀਤੀ, ਉੱਥੇ ਕਈ ਪੀਪਲ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਟਾਈਪਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਕੰਮ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਸੀਗਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ, ਤੇ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿਸੇ ਫੋਨ ਤੇ, ਟਾਕਿੰਗ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਟਾਕਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਸੀ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਟਾਕ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਉਦੋਂ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਵਰ ਟਾਕਿੰਗ ਆਏਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ ਦਾ ਬੌਸ ਵਾਸ ਯੈਲਿੰਗ, ਜਿਹੜਾ ਬੌਸ ਸੀ ਉਹ ਚਿੱਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ। ਐਂਡ ਕਸਟਮਰਸ ਵਰ ਵੇਟਿੰਗ ਟੂ ਬੀ ਹੈਲਪ, ਜਿਹੜੇ ਕਸਟਮਰ ਸੀਗੇ ਉਹ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰੇ। ਅੱਗੇ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਪਾਸਟ ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ, ਪਰਫੈਕਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਪਰਫੈਕਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਇਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ, ਪਰਫੈਕਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਇਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕੰਮ ਥੋੜੇ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀਗਾ ਪਰ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਪਰਫੈਕਟਲੀ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਉਸ ਲਈ ਆਪਾਂ ਯੂਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਾਸਟ ਪਰਫੈਕਟ।
इस द फॉर्मूला की है। मैथ्स पे जब फॉर्मूला कहने पर इतने पर रूल ही गवांगे। सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस वर्ब भी थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल देख लेने हम। टोनी न्यू इंस्टाबुल सो वेल बिकॉज ही हैड विजिटेड द सिटी सेवरल टाइम्स। विजिटेड विजिटेड आ गई तो हड्डी वर्ब भी थर्ड फॉर्म। टोनी आ गए थे सब्जेक्ट, ठीक है, सेवरल टाइम्स से थे आ गए ऑब्जेक्ट। काम ते गया ना तो हड्डा पास्ट परफेक्ट दे विच कि ओ इस काम विच ओ परफेक्ट सी, या ओनू आ काम बिल्कुल अच्छी तरह आंदा सी, ओनू दोबारा दोबारा ट्राई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, या उस टाइम ते जेड़ा काम सीगा वो कंप्लीट हो चुकिया सी, कंटिन्यूटी विच नहीं सी, या हुण जाके दोबारा देखना नहीं पवेगा कि वो काम हो चुकिया या नहीं हो चुकिया। आप उत्थे क्या सीखा कि वो टॉकिंग कर रहा सी, तो ये असी उत्थे काम दिंदे शी हैड टॉक्ड कि वो गल कर चुकी सी, फिर वो आए ना सी तुहाडा पास्ट परफेक्ट। ठीक है जी, हुण अगे देख लैने आ। दे फेल्ट बैड अबाउट सेलिंग द हाउस बिकॉज दे हैड ओन्ड इट फॉर मोर देन 40 ईयर्स। हैड ओन्ड वो ओन्ड कर चुके हैं, हुण उन्होंने वेच दिता है, ठीक है, तो हुण जेड़ा काम हो चुकया है उसनों आप परफेक्ट कहेंगे। हैड ओन्ड आ गया इतने कि उन्हें तो पहले ओन्ड हैगा सी हुण नहीं हैगा, उन्होंने 40 ईयर्स लिए उन्हें ओन किया पर हुण नहीं हैगे, काम हो चुका है, इसलिए आप इन्हों की कहेंगे परफेक्ट, क्या काम हो चुका है। आगे देख लेने हैं। शी नेवर सो अ बियर बिफोर शी मूव टू अलास्का। हुण इत्थे की है कि हैड नेवर सीन आ गया, हुण पास्ट परफेक्ट जेड़ा है वो किसे एक्शन नू रेफर करता है, रेफर नहीं करता कि जेड़ा स्पेसिफिक टाइम पे हो चुका है। पास्ट परफेक्ट कंपलसरी है, इत्थे पास्ट परफेक्ट विच आपां हैड यूज कीता होया है, पर इत्थे लैक ऑफ एक्सपीरियंस हैगा है। बट फिर की है वो जेड़ा एक्शन हो चुकिया होया है, ठीक है, तां करके इत्थे सिंपल पास्ट नहीं यूज हो सकती, इन्हों आप परफेक्ट ही कहेंगे। हम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस, आप परफेक्ट भी पढ़ लिया सर, आप कंटिन्यूस ही पढ़ लिया, हूं है कि जिन्होंने परफेक्ट कंटिन्यूस चंगी तरह कर लिया उन्होंने ये कोई दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि परफेक्ट कंटिन्यूस दोनों अगर आप सम अप करेंगे तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस निकल आएगा। देख लेने हूं यदा रूल, इधर हैगा सब्जेक्ट प्लस हैड बीन प्लस वर्ब द फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। ध्यान दो परफेक्ट दे विच आपा हैड बीन यूज कीता सी ते कंटीन्यूअस दे विच आपा आईएनजी यूज कीता सी, ते आही चीज इत्थे आ गई, इजी है ना। एग्जांपल्स देख लेने हैं। जेम्स हैड बीन टीचिंग एट द यूनिवर्सिटी फॉर मोर देन अ ईयर बिफोर ही लेफ्ट फॉर एशिया। जेम्स जेड़ा सी उसने टीचिंग कर उनका टीच कर चुका है पर परफेक्टली कीता है, मतलब काम परफेक्ट विच है, क्या हो चुका है, ठीक है, पर उस टाइम जो टीच कीता सीगा उस टाइम ते जो उनकी गल हो रही उदों दी उन्हें टीच कर रहा सी उस टाइम ते, ता करके थे आप आईएनजी यूज करेंगे कि उस टाइम ते काम कंटिन्यूटी दे विच सीगा। अगे देख लेने हैं। द मोटरसाइकिल हैड बीन बिलोंगिंग टू जॉर्ज फॉर ईयर्स बिफोर टीना बॉट इट। जेड़ा मोटरसाइकिल सीगा वो विक चुकिया इस टाइम पे, ता करके आप परफेक्ट यूज करते पाए, पर जेड़े टाइम पे इतने गल हो रही है उस टाइम पे वो मोटरसाइकिल जेड़ा से वो जॉर्ज को हुंदा सीगा, ता करके आप कहेंगे कि उस टाइम पे आ मोटरसाइकिल जॉर्ज दा सी, ता करके असी इनू कंटिन्यूटी विच यूज करांगे, परफेक्ट कंटिन्यूस बन गया। नॉन कंटिन्यूस वर्ब जड़े ने वो आप यूज कर सकते हैं इस कंटिन्यूस टेंस दे विच, जेड़े नॉन कंटिन्यूस होंगे ने उन्हें जेड़े मीनिंग होंगे मिक्सड वर्ब्स जो होंगे ने, ते पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस जेड़ा वो यूज करने की थान ते इहदे विच असी पास्ट परफेक्ट भी यूज कर सकते सीगे। नॉन कंटिन्यूस वर्ब्स होंदियां की ने, आ वो चीजा होंदिया ने करते हुए
आ जिहड़ी वर्ब हुंदी ने आ बहुत ही ज्यादा घट यूज हुंदियां ने कंटीन्यूअस टेंस दे विच। अगे देख लेने हैं मिक्सड वर्ब्स की हुंदियां ने। मिक्सड वर्ब्स वो वर्ब्स हुंदियां ने जिन्हां दे एक तो वध मतलब हुंदे ने। इहदे विच आ एक यूनिक वर्ब है। हुण इहदे कई मीनिंग निकल आंदे ने। नॉन कंटीन्यूअस वर्ब जिवें हो गया, जिवें कि जेडे बाकी मीनिंग होंगे ने वो नॉर्मल वर्ब होंगे ने। ठीक है जी, अगे देख लेने हैं प्रेजेंट टेंस। और प्रेजेंट टेंस की होंगे जेडी चीज इस टाइम पे चल रही है, इस टाइम पे तुसी वीडियो देख रहे हो अभी प्रेजेंट जी। ठीक है जी, जेड़ा काम जेड़ा एक्शन जेड़ी एक्टिविटी इस टाइम पे हो रही है दैट इज प्रेजेंट टेंस। आगे देखते हैं सिंपल प्रेजेंट जेटा यूज कितना होता है, किसी आइडिया ने एक्सप्रेस करने लिए जेटा कि बार बार रिपीट हो चुकिया है या जेटा तुसी रोज करते हो। फॉर एग्जांपल तुसी रोज ब्रेकफास्ट करते हो प्रेजेंट दे विच ही आएगा, भावे तुसी अज कर चुके हो पर वो फिर भी प्रेजेंट दे विच ही आएगा क्योंकि तुसी ब्रेकफास्ट रोज करते हो। अज भी किया, कल भी करोगे, परसों भी करोगे, चौथ भी करोगे। हम देख लेने हैं रूल की होंगे है। इस दे विच आपां सब्जेक्ट यूज करते हैं सब तो पहले, फिर उस तो बाद आपां इहदे विच फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं वर्ब। ठीक है, नाल आपां यूज करते हैं एस या ई एस नाल, फिर उस तो बाद एंड विच आ जाएगा तुहाडा ऑब्जेक्ट। ओके, आगे देख लेने हैं एदी एग्जांपल्स। वही एग्जांपल आगे की ब्रेकफास्ट वाली, आई ईट ब्रेकफास्ट एवरी मॉर्निंग, हर एक मॉर्निंग एट 6:30 में सवेरे 6:30 बजे ब्रेकफास्ट कर लेना। आई गो टू वर्क एवरी डे, मैं रोज काम पे जाना वा। आ नहीं कि सिर्फ आज गया सी, मैं कल गया सी या कल जावांगा एक दिन जावांगा, पर मैं रोज जाना वा, ता करके आप फाइनल प्रेजेंट ही यूज करेंगे। अगे देखते हैं द अर्थ रिवॉल्व अराउंड द सन। अर्थ जेड़ी है अज तो 100 साल पहले भी रिवॉल्व करती सी, अज तो 100 साल बाद भी करेगी। ठीक है जी, अगे आ गया तो हटा प्रेजेंट कंटिन्यूस। जेड़ी चीज प्रेजेंट दे विच कंटिन्यूटी विच है, जेड़ा प्रेजेंट विच काम चल रहा है उसनों आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस दे विच यूज करें। आ नॉर्मल वर्ब्स होंदियां ने जेड़े कि आइडियाज जेड़े आप एक्सप्रेस करने होंदे ने कि वो जेड़े हुन हो रहे हैं उस लिए यूज करते हैं। हुन एदा फॉर्मूला की आप यूज करांगे, एदा रूल की आप यूज करांगे वो वेख लो। सब्जेक्ट प्लस इस या फिर आप एम या यूज करांगे आर, उस तो बाद और फिर आप यूज करेंगे वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म। वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म आप यूज कर नाल आप करेंगे यूज इतने आईएनजी, लास्ट में आप इतने करेंगे ऑब्जेक्ट। अगे देख लेने हैं आई एम सिटिंग डाउन बिकॉज आई एम टायर्ड, एग्जाम्पल ये दी आई एम सिटिंग, वो एस टाइम से इतने तुसी देख लो बैठी हुई। आई एम सिटिंग एस टाइम पे क्योंकि मैं थक गई हूँ, वो एस टाइम थकी हुई तां करके बैठी हुई है, तो एस टाइम किसी दस रही है कि मैं बैठी हुई हाँ, तो वो प्रेजेंट में ही कम आएगा। अगे देख रहे हैं सैली इज स्टडिंग, पढ़ रही है। ठीक है, एस टाइम के ऊपर पढ़ रही है क्योंकि वो हार्ड वर्क कर रही है क्योंकि उन्हें एग्जाम विच वधिया मार्क्स लेने हैं इस वीक विच उहदे एग्जाम्स ने। अगे देखते हैं शी इज लविंग दिस चॉकलेट आइसक्रीम, इस जगह मैं अलाउस भी यूज कर सकता से। हुण आ इंपॉर्टेंट है कि आप वेखिए फिर एक तो नॉन कंटिन्यूस वर्ब्स नु
मिक्स बॉब्स वगैरह सब कुछ वही ये आ जाना है बस। तुसी पहले पढ़े सी प्रेजेंट परफेक्ट, परफेक्ट तुसी पहले भी पढ़ चुकी हो कि जेड़ा कि परफेक्टली काम हो चुका है। हुण तुसी कहो कि सर प्रेजेंट विच काम चल रहा तो हो चुका किवें हो गया। हुण हुंदा पहले तुसी इहदा चलो वो वेख लो रूल। रूल विच आपां की करदे हां, सब तो पहले आपां यूज करदे हां सब्जेक्ट, फिर उस तो बाद आपां हैज हैव उस तो बाद आई थी वर्ब दी थर्ड फॉर्म। सॉरी मेरे को इस टाइम ते ना लाइट पेन नहीं है, माउस के नाल ही कर रहे हैं ते एडजस्ट कर दे जिवें दा भी देख रहे हैं। वर्ब दी थर्ड फॉर्म आती है ये ते नाल, फिर उस तो बाद एंड ते आ जाता ऑब्जेक्ट। थोड़ी थोड़ी तो समझ आई गई होएगी वर्ब दी थर्ड फॉर्म यूज कर रहे हैं मतलब कि थोड़ा जहा पास्ट वाला काम हो ही गया। आगे देखते हैं। आई हैव ऑलरेडी सीन दैट फिल्म, आई डू नॉट वॉन्ट टू सी इट अगेन। मैं आ वाली मूवी ऑलरेडी देख चुकी है ठीक है, मैं आ वाली मूवी ऑलरेडी देख चुकी है तो हूं मैं इन दोबारा तो देखना नहीं चाहता ठीक है। इतने आ गया काम परफेक्ट विच पहले हो चुका से, पर हूं उन्होंने कोई जोर लगा रहा कि तुम इतना चल, वो कह रहा कि मैं वेख चुकिया वहां भाई मैं नहीं वेखनी। हूं वो की कह रहा है कि वो मैं काम परफेक्टली पहले कर चुकिया वहां तो हूं प्रेजेंट में आके मैं दस रहा वहां, वो की आ गया हूं तो हटा गया प्रेजेंट परफेक्ट। आई वेंट टू मैक्सिको लास्ट ईयर, हूं इतने वेंट क्यों मैं यूज किया क्योंकि वेंट जेड़ा कैलेंडर ईयर है, कैलेंडर ईयर होंगे इतने कैलेंडर ईयर विच की होंगे एक तो एक पहले होंगे ठीक है। जिवें हुण इस टाइम 2020 चल रहा है, 2020 चल रहा है ते पिछले साल 2019 सी, मतलब कि कैलेंडर ईयर दे विच जेड़ा लास्ट ईयर सी वो केड़ा सीगा 2019। आई हैव बीन टू मैक्सिको इन द लास्ट ईयर, अभी वधिया लग रहा हैव बीन। हुण हैव बीन की है उदों यूज हुंदा है कि वो 365 दिनों दे विच आज तो 365 दिनों ते पहले वो काम हो चुका हो, उदों हैव बीन यूज करांगे। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस अगे आ गया, फिर इतने परफेक्ट कंटिन्यूअस दा मेल आ गया। पहले दा रूल वेख लेने हैं, सब्जेक्ट प्लस हैज हैव नाल आपां यूज करांगे, इथे नाल यूज करांगे इथे ing, नाल यूज करांगे ऑब्जेक्ट ठीक है जी। हुण प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की हुंदा कि जेड़ा इवेंट फिनिश हो चुकिया या नहीं भी होया पर वो जेड़ा परफेक्टली हो चुकिया, मतलब कि जेड़ा काम दी इथे गल हो रही है वो परफेक्टली हो चुकिया है ते ओदा अफेक्ट अजे भी देखने मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल लुक इट हैज बीन स्नोइंग, एस्टिंग ते स्नो हो रही है, मतलब कि स्नो जड़ी पहले हुई सी वो भी परफेक्टली हो चुकी है ताई स्नो थल्ले देख रही है, मतलब कि हैज बीन आप इस करके यूज करांगे कि वो काम पहले परफेक्ट हो चुकिया है तो हुण भी एस्टिंग ते स्नो हो रही है ता करके आप आईएनजी यूज कीता ना। सैम हैज बीन हैविंग हिज कार फॉर 2 ईयर्स, ऐसे ही लग रहा है सैम हैज हैड हिज कार फॉर 2 ईयर्स, इतने नॉन कंटिन्यूस वर्ब आ गया। फिर तो फ्यूचर टेंस, हम अगे आ गया थोड़ा फ्यूचर टेंस। फ्यूचर टेंस जेड़ा है वो इसलिए आप यूज करते हैं कि जेड़ी आप फ्यूचर में जेड़ी चीज होनी हो उसनों एक्सप्रेस करना हो। सिंपल फ्यूचर सब तो पहले देख लेने हैं, सिंपल फ्यूचर को इंग्लिश में दो वर्ड होंगे जे विल ते बी, बोथ विल एंड बी जेडे ने और रेफर होंगे एक स्पेसिफिक टाइम जेड़ा फ्यूचर था उसके लिए।
इधर फॉर्मूला की होता है सब्जेक्ट प्लस विलशेल शेल, ठीक है, विल शेल दे नाल आप इतने यूज कर दिए वर्ब भी फर्स्ट फॉर्म नाल ऑब्जेक्ट। ओके हुण इफ आई एम इलेक्टेड प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स आई विल मेक श्योर एवरीवन हैज एक्सेस टू इन एक्सपेंसिव हेल्थ इंश्योर। वो कह रहे हैं कि अगर मैं प्रेसिडेंट बन गया यूनाइटेड स्टेट्स का तो मैं सब लई हेल्थ इंश्योरेंस सस्ता करवा दूंगा, मतलब करवाएगा, हजे बनिया तो नहीं है प्रेसिडेंट तो हजे बनिया नहीं तो फिर कराएगा कि मैं। वो कह रहा है मैंने बना दो जी तो मैं इदा कर दूंगा, मैं प्लान कर दूंगा, साढ़े नेता भी बड़े फीचर दिमाग देने पर करते है नहीं है वो बिल दे ही आना की पता कदों होंगे जाके। वैन यू विल अराइव टू नाइट वी विल डू गो आउट फॉर डिनर, जो तू अज रात आवेगा तो फिर आप डिनर ली जावे, रात अजे पई नहीं है तो ना ही आप डिनर ली अजे गए। वो कह रहा कि रात पवेगी तो तू आएगा फिर आप डिनर ली जावे। इतने फ्यूचर की जी टाइम क्लोसिस नहीं है, इतने सिंपल फ्यूचर आप नहीं यूज कर सकते, सारी फ्यूचर फॉर्म्स वांगू सारियां नहीं होंगे इतने वैन वाइल बिफोर आफ्टर बाय द टाइम जरा यूज हो गया, तो करके आप सिंपल प्रेजेंट भी जो यूज कर सकते हैं। द फ्यूचर परफेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट आ गया, हम परफेक्ट का तुम पहले ही जान चुके। सब तो पहले तो वेख लेने रूल इस दे आना तो विल, सब तो पहले थे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट प्लस विल, विल दे नाल इत्थे लगेगा हैव, ते हैव दे नाल लगेगी तुहाडी वर्ब दी थर्ड फॉर्म, ठीक है जी। हुण फ्यूचर परफेक्ट है जेड़ा ओ उस चीज ने एक्सप्रेस करता है जेड़ी की एक चीज दे पहले, एक चीज जेड़ी पहले हो चुकी उस तो बाद होकर होएगी। फॉर एग्जाम्पल भंगड़ा चल रहा स्टेज उपर, मैं कहता कि भंगड़े दे बाद जी गिद्धा आएगा, उहदे लई आपां फ्यूचर परफेक्ट यूज करते। एग्जाम्पल्स देख लेने, यू आर गोइंग टू हैव परफेक्टेड योर चाइनीज बाय द टाइम यू कम बैक फ्रॉम चाइना, जिहड़ी तेरी चाइनीज है वह बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। हुण चाइना गया होया है तो जो तू चाइना तो वापस आएगा तो तेरी परफेक्ट हो जाएगी, मतलब कि हुण तू चाइना गया होया है तो यही चीज हो गया कि हुण भंगड़ा चल रहा स्टेज पे तो इत्थे वह चाइना गया होया, उस तो बाद जी गिद्धा आएगा तो चाइना तो वापस आने तो बाद उन्हें चाइनीज आ जाऊगी। फ्यूचर कंटिन्यूस जिद आप यूज करते हैं विल बी डूइंग गोइंग टू बी डूइंग, जड़ा काम फ्यूचर के कंटिन्यूटी होएगा। मैं हूँ कह रहा हाँ कि इस टाइम मैं कल एग्जाम दे रहा होवगा, उस टाइम मैं कंटिन्यूटी एग्जाम लिख रहा होवगा, तो मतलब कि वो जो काम फ्यूचर कंटिन्यूटी हो रहा होगा। हूँ यदा यूज की करा आप रूल, सब तो पहले आ जाएगा थोड़ा सब्जेक्ट, उस तो बाद आ जाएगी थोड़ी विल बी, विल बी नाल आ जाएगी तुहाडी वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म नाल आ जाएगी आई एन जी नाल आ जाएगा ऑब्जेक्ट, आ गया रूल। अगे देख लेने हैं एग्जांपल्स, आई एम गोइंग टू बी स्टेइंग एट द मेडिसिन होटल इफ एनीथिंग हैपेंस एंड यू नीड टू कॉन्टेक्ट मी। वो हूँ दस रहा कि मैं फलाने फलाने होटल दे विच रहन जा रहा वहां, तो जे तेन कोई मेरी जरूरत होगी तो आके मैं कॉन्टैक्ट कर ले, मतलब कि इस टाइम तो वह होटल विच रह नहीं रहा, रहेगा जाके। अगे देख लेने
एट मिडनाइट टुनाइट वी विल स्टिल बी ड्राइविंग थ्रू द डेजर्ट। कल जदों रात आज जदों रात हो जाएगी ते आपां डेजर्ट दे विच ड्राइव करते होवांगे। हुण ते नहीं भाई तुसीं कर रहे ड्राइव, बाद विच ही करोगे रात। अगे देखते हैं। टू नाइट दे विल बी ईटिंग डिनर डिस्कसिंग देयर प्लान्स एंड हैविंग अ गुड टाइम। आज ही राती वो डिनर खा रहे होंगे, डिस्कस कर रहे होंगे प्लान्स नू, ते नाला एक दूजे नाल चंगा समा बिता रहे होंगे। ऐस टाइम ते नहीं कर रहे ना सब चीजा, करते होंगे। व्हेन आई अराइव एट द पार्टी एवरीबॉडी इज गोइंग टू बी सेलिब्रेटिंग। जो मैं पार्टी में अराइव करांगा हर कोई सेलिब्रेट करते होएगा, डांस कर रहे होंगे, एक दूजे ने गल्ला करते होंगे, खा पी रहे होंगे, ड्रिंक कर रहे होंगे। वो तो नहीं रहा ना, पर होएगा। व्हाइल आई एम गोइंग टू फिनिशिंग माय होमवर्क शी इज गोइंग टू मेक डिनर। हुण इत्थे जेड़ा है आई एम गोइंग गोइंग टू बी फिनिश दी थां ते आई एम फिनिशिंग भी आप यूज कर सकते हैं। फ्यूचर टेंसेस बाकी जिवें ने उदा ही फ्यूचर कंटिन्यूस दे विच ही कई क्लॉसेस जिहड़े ने ओ बिगिन हुंदे ने होर किसी वर्ड दे नाल, जिवें टाइम एक्सप्रेशंस हो गए व्हेन व्हाइल बिफोर आफ्टर बाय द टाइम एज सून एज इफ एटसेट्रा एटसेट्रा। फ्यूचर कंटिन्यूस जगह ते आपां प्रेजेंट कंटिन्यूस भी यूज कर सकते हैं एहो जी जगह ते। हुण अगे आ गया तुहाडा लास्ट है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस जिहड़ा है वो भी इजी है। उस दे विच हैगा कि ये कि विल हैव बीन डूइंग, वो जिहड़ा काम है वो आपां करांगे परफेक्ट हो चुकिया होवेगा, ते या आपां वो एस टाइम ते करांगे ते वधिया तरह नाल हो जाएगी। इहदा रूल की है, सब तो पहले इहदे विच आ जांदा तुहाडा सब्जेक्ट, फिर उस तो बाद हैज या हैव, प्लस वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म प्लस ing। ठीक है जी, अगे देखते हैं एग्जाम्पल्स। शी इज गोइंग टू हैव बीन वर्किंग एट द कंपनी फॉर 3 years व्हेन इट फाइनली क्लोजेस। वो पहले ही दस रहा है वो 3 साल ही काम करके तो वापस आ जाऊगी। हुण आपां कह दईए मैं कैनेडा जावांगा उत्थों पढ़ के ते 3 सालां बाद आ जांगा वापस, इत्थे आके कोई काम कार खोल लांगा। मतलब कि आपां पूरा प्लानिंग बना रहे हैं कि आपां फ्यूचर में इदां करांगे ते इदां पूरी परफेक्ट हो जाऊगी। साडे नेता सानूं ड्रीम्स विखांदे है ना कि फलानी थां ते यूनिवर्सिटी बन जाएगी, इन्नी देर च बन के तैयार हो जाएगी, वो सानूं प्रेजेंट विखाउण दी कोशिश करदे। उही चीज इत्थे क्लैरेंस इंग्लिश विल बी परफेक्ट व्हेन ही रिटर्न्स टू जर्मनी बिकॉज ही इज गोइंग टू हैव बीन स्टडिंग इंग्लिश इन द यूनाइटेड स्टेट्स फॉर ओवर 2 ईयर्स। हुण एस टाइम ते वो गया नहीं है जर्मनी, जर्मनी तो यूएसए गया नहीं, उत्थे जाएगा उत्थे स्टडी करेगा यूएसए ते परफेक्ट हो जाएगा इंग्लिश दे विच। आज दी वीडियो दे विच बस इन्ना ही, अगली वीडियो दे विच असी लैके आवांगे तुहाडे लई होर मटीरियल जिस दे विच तुहानू मिलणगीआं एक्सरसाइजेस वगैरह ते नाल दसांगे तुहानू कि थां थां ते जिहड़े इहदे यूज ने ओह किवें वधिया तरीके नाल कीते जा सकदे ने। ते हुण लई सानू दिओ इजाजत, देखण लई धन्नवाद, अपने दोस्तां नाल वी शेयर करिओ, सबसक्राइब करना ना भुल्लिओ, वीडियो नू लाइक करिओ।